सर्दी, कफ, बलगम, खांसी सब एक साथ। मौसम बिगड़ता है तो बॉडी का मिजाज भी बदलता है। इसी के चलते हमको नज़ला, जुखाम, बुखार, खांसी ये सारी दिक्कतें मौसमी सीजनी होती है। चलो माना ठीक है, ये हो गई नज़ला, जुखाम, खांसी, बलगम, अस्थमा, दमा, सांस फूलना, ये सब दिक्कतें अगर आपको हैं, क्या करें? लौंग ले लें 10 ग्राम, यही मसाले में यूज़ होने वाली लौंग, और 10 ग्राम आप मेथी दाना ले लें। दोनों को गरम तवे पर अच्छे से भून लें, लौंग को भी और मेथी दाने को भी खूब अच्छे से भून लें। अब इन दोनों को पीस कर पाउडर बना लें, मिक्स कर लें, और इसमें से 3 ग्राम शहद में मिला के आप चाटते रहें। अगर आप सर्द मिजाज हैं और आपको सांस की मर्ज है, आपको खांसी उठती है, बलगम आता है या पतला बलगम आता है, अक्सर आपको खांसी रहती है, सर्दी रहती है, तो आप ये उपाय, मेरा तरीका, ये बताया हुआ नुस्खा आप इस्तेमाल करिए। इंशाअल्लाह ताला 100 के 100% ये समस्या आपकी बिल्कुल हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी।